तो देखिए पहले फोनों में ये यूनिवर्सल माइक लग के आते थे, इसमें दो तार होते हैं सिंपली, एक प्लस एक माइनस, दो वायर होते हैं और लग जाता है इनर आउटर। अब क्या आने लगे एनालॉग और डिजिटल माइक, इनकी स्टार्टिंग होती है 3 पॉइंट से, एक होल है और 2 पॉइंट्स। तो ये होल है, ये ग्राउंड हो गया, एक हो गया आपका जिससे आवाज जाती है डेटा, और एक हो गया आप वोल्टेज, माइक को काम करने के लिए वोल्टेज आता है कितना, 1.8 वोल्ट, 2.8 से 3.3 वोल्ट, ये वोल्टेज आता है। अब 5 में भी ऐसे ही देख लीजिए, एक तो ग्राउंड हो गया, दो डेटा हो गए, डेटा मतलब सिग्नल भी बोलेंगे इसको, और दो वोल्टेज हो गए, ये होता है। ऐसे 4 में भी है। जब इसमें जी आर चेक करेंगे तो जिसमें ओएल आता है वो हमेशा डेटा की लाइन होती है, जिसे माइक पी भी बोलते हैं, और जिसमें रीडिंग आती है वो वोल्टेज की लाइन होती है।